हाय, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग एवरीवन. एंड आई रियली वांट टू दिल से थैंक यू ईच वन ऑफ यू फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स एंड थैंक यूज एंड ऑल द यू नो लाइक गुरु पूर्णिमा पे द यू नो ब्लेसिंग्स एंड द लव एंड अप्रिसिएशन यू सेंड फॉर मी. आई वाज रियली टच्ड. इनफैक्ट आई रेड सो मेनी ऑफ देम लास्ट नाइट बिफोर गोइंग टू बेड एंड टुडे मॉर्निंग. And it is very, very heart touching, very overwhelming. I was so emotional and it was really nice. And I blessed each one of y'all. And I hope that you have wonderful life. And because y'all are going to become mentors to someone, most of your mothers also. So you already have that role of being a guru. That is the biggest one one can have. So thank you so much. And we do our... Ma'am, please make me the co-host. Yeah. You all are not. No, ma'am. You're logged in from two devices, and aap usme co-host ho. Aap mujhe bana dijiye, please. Achha, two devices nahi. I think wo ek Priya ka hoga. Achha, achha. Theek hai ji. I'm logged in from one device only, from the laptop. Theek hai ji, ma'am. Actually, it just wasn't fixing. I don't know what had happened today. So, got late in the session also. So yes, and Ritu Khanna, if you're logged in, thank you for the beautiful poem. I just read it in the morning because I think you had sent it post midnight. And really, really, like, I was feeling so touched and blessed today. So I must have done something right in my past life to be getting the kind of love and to have all of you in my life. So that's beautiful. And thank you again. And today we go to day 18, the magical to-do list. Now we hum un steps pe hain jisse hamari dreams realize ho rahi hai, hai na? Matlab ye jo 10 chapters hum kar rahe hain from day number 13 to day number 22, we are basically working on realizing our dreams. So isme kuch kuch cheeze hoti hai jo hamari abhi humko karni hai, jo pending hai. You know, it just could be that hamara kisi se argument hua tha, usse humko, we want to just kind of make up with that person, ya humko apna stand usko samjhana hai, and to have like a nice conversation. It could be that you want to go for a great haircut and it's there at the back of your mind, aur wo ho hi nahi raha hai. You know, like aapko haircut karana hai lekin ho hi nahi raha hai, aisa kuch situation hi nahi aa rahi hai, time nahi mil raha hai, kuch nahi ho raha. Ya aapko apne ghar ke liye, you want to find someone who can, you know, do your laundry, and you're not being able to find someone who can come, and you desperately need to do that. You know, or you want to renew your passport and it's just not happening. Time nahi mil raha, aapko kuch na kuch aata ja raha hai, wo kaam nahi ho raha. Maybe aapko koi kisi ko visit pay karni hai, maybe kisi ki shaadi hui thi, aap tab nahi ja paaye the. So you just want to go, and now you want to kind of, you know, like go and meet them and give them something and make it more meaningful. But wo nahi ho raha hai, wo pending hai. Ab wo dimag mein chal raha hai that ye karna hai, but it is just not happening. ठीक है, तो इस तरह की सारी जो चीजें होती हैं उनको, एंड दे आर ऑल देयर हाउंडिंग अस, यू नो, बिकॉज हम भूलते तो है नहीं. ठीक है, हमको याद रहता है कि ओ मेरा वो वाला काम पेंडिंग चल रहा है, ओ आई हैव टू डू दिस, आई टू गेट माय हेयर कट डन, एंड आई नीड टू फाइंड समवन. एवरी डे घर में आप जब देख रहे हो तो आपको लग रहा है कि अरे नहीं, मुझे लॉन्ड्री के लिए कोई चाहिए, मुझे यूटेंसिल्स क्लीन करने के लिए कोई चाहिए, एंड इट्स जस्ट नॉट हैपनिंग. ओके, सो वो वाला चैप्टर है आज का. That we have to make a big list of सब कुछ जो छोटे छोटे बड़े बड़े काम कैसे भी हो जो हमको कराने हैं. ठीक है, वो हम उसमें आज पहले से एडवांस में ग्रेटिट्यूड डाल देंगे कि वो यूनिवर्स के पास ऑप्शन ही नहीं होगा कि वो पूरा हो जाएगा. एंड दिस इज हाउ इट इज लाइक. वी ऑल नो बचपन में हम ये हाइड्रोजन बलून्स के साथ, यू नो, लाइक वी वुड एक्चुअली प्ले, और वो ऊपर चले जाते थे, घर में लेके आते थे तो वो सीलिंग पे जाके चिपक जाते थे. You know, और बाहर अगर वो होते भी थे तो we would tie them. I would tie them on my wrist here, okay? And just move around and play around in the park. और वो हमेशा ऊपर की तरफ ही directed होते थे. तो आज हमको अपनी जो to-do list है वो इन hydrogen balloons के साथ attach करनी है, not literally of course. और उसमें बहुत सारा gratitude का magic as we can see around it. और वो उससे टाई करके, मतलब यू आर सरेंडरिंग टू द यूनिवर्स, एंड हम फिर देखेंगे कि कितनी मैजिकली हमारी टू डू लिस्ट पूरी हो जाती है. ठीक है, और बहुत आसानी से रास्ते बनेंगे जिससे वो हमारे काम पूरे हो जाएंगे. तो सारे पेंडिंग काम जो हैं, जो छोटी बड़ी चीजें करनी है, किसी को फोन कॉल करना है,
किसी के साथ आपका आर्ग्यूमेंट हुआ था उससे आपको ईज आउट करना है, आयन आउट करना अपना रिलेशनशिप, आपको केक बेक करना है, बहुत टाइम से पेंडिंग चल रहा है, मे बी आपके बच्चों ने बोला था दैट यू हैड टू बेक अ केक बट यू वर जस्ट नॉट डूइंग इट. सो इस तरह की जब चीज करेंगे ना, दैट इज कॉल्ड द मैजिकल टू डू लिस्ट, जो हम आज का, जो हमारा आज का चैप्टर है. सो या रीना, यू विल बी रीडिंग इट फॉर अस. Yeah, ma'am. Yeah. So day 18, the magical to-do list. The world is full of magical things waiting for our wits to grow sharper. Eden Philpotts, novelist and poet. Really, when you think about it, gratitude is your best friend. It is always there for you. Always available to help you. It will never fail you or let you down. And the more heavily you lean on it, the more it will do for you. And the more it will enrich your life. Today's magical practice will show you how to lean on gratitude even more, so it can do far more magical things for you. Every day, there are little life problems that come up and that need solving. Sometimes we can feel overwhelmed if we don't know how to solve a situation. Maybe your problem is that you don't have enough time for all the things you need to do, and you are at a loss because there are only 24 hours in a day. It may be that you feel overwhelmed from work and you want more free time, but you can't see any way to have it. You may be at home taking care of children and you are feeling frazzled or exhausted, but you don't have the means to get support to give you time out. You may be faced with a problem that needs fixing, but you have no idea which way to turn to fix it. You may have lost something and tried your best to locate it, but had no luck. Or you might want to find something like the perfect pet, perfect babysitter, great hairdresser, or amazing dentist or doctor. And despite your best efforts, you have not been able to find what you need. You could be in an uncomfortable situation because of something a person has asked you to do, and you don't know how to respond to them. Or you could be in some kind of dispute with someone, and instead of getting it resolved, things seems to be getting worse. This magical to-do list practice will help you with any little day-to-day problems when you don't know what to do, or when you simply want something to be done for you. You will be amazed at the results. When you combine gratitude's magical power with the law of attraction, people, circumstances, and events must be rearranged to do what you want done for you. You will not know how it will happen or how it will be done for you. And that is not your job. Your job is simply to be as grateful as you can be for what you want done right now, as though it were done, and then let the magic happen. Today, create a written to-do list of the most important things you would like to be done or resolved for you, and title your list the magical to-do list. You might put things on your list that you don't have time to do or don't want to do, along with any current problems, from the smallest day-to-day things to the bigger life situations. Think through any area of your life where you need something resolved or done for you. When you have finished making your list, choose three things from your list to focus on today. And one at a time, imagine that each item has been magically done for you. Imagine that all people, circumstances, and events have been moved to do it for you. And it is now done. All done, all sorted, all sought for you, and you are giving massive thanks in return for it having been done. Spend at least 1 minute on each of your three items, believing it is done and feeling enormous gratitude in return.
You can follow the same practice on the rest of the items on your list at another time. But there is power in simply putting the things you want done on the magical to-do list. Remember that the law of attraction says, like attracts like. And that means that when you are grateful for the solutions as though you have them, you will attract everything you need into your life to resolve the situation. Focusing on problems attracts more problems. You have to be a magnet to the solution, not a magnet to the problem. Being grateful that you have the solution and that it has been resolved attracts the solution. Let's just take a break here, Reena, one sec. Okay. So here, you know, in the beginning, it says that magical to-do list zaruri nahi hai ki wo wohi list hai jo aapke pending kaam chal rahe hain. Ye wo bhi ho sakta hai ki aapko kuch solution chahiye aur wo aapko nahi mil raha hai. ठीक है, ये भी हो सकता है. मतलब ऐसा जैसे मैंने बताया कि आपकी किसी से आर्ग्यूमेंट हुई थी, आपको लग रहा है कि नहीं, यू नो, आई शुड गो एंड मेक अप या फिर आई कैन एटलीस्ट गिव माय व्यू पॉइंट. मतलब अपने आप को समझा लो ना उस पर्सन को. देखो, आधी से ज्यादा प्रॉब्लम तब आती है लैक ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से, दैट कम्युनिकेट नहीं हो पाती है. यू नो, देयर माइट बी समथिंग. सपोज आपको किसी पर्सन को आपको कुछ देना था, ठीक है, वो नहीं दे पाया, उसने फोन भी नहीं किया आपको, तो हो सकता है उसके घर में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रखी हो जिसके कारण, और उसने वो आपको नहीं बताया. आप मन में नेगेटिव फीलिंग्स होल्ड करके चल रहे हो, बट उसकी प्रॉब्लम बहुत बड़ी समस्या है ना. सो एक बार जब कम्युनिकेट करोगे या फिर मैजिकल टू डू लिस्ट में उसको डाल दो, ओके, टू हैव अ वेरी फ्रेंडली कॉन्वर्जेशन विद सो एंड सो पर्सन, यू नो, इस तरह से. फिर मैजिकल टू डू लिस्ट में नंबर टू में आएगा to get a very nice haircut done, you know, or to color my hair. It could be maybe you want to have some nice color to your hair and you've been wanting to do that kuch time se, ab nahi ho pa raha hai somehow. ठीक है, ये हो सकता है. तो जैसे मैंने बताया, वो कोई भी चीज, आपको डेंटिस्ट के पास जाना है, माय विजिट, तो टू डू लिस्ट में आएगा माय विजिट टू द डेंटिस्ट. ओके, फॉर वॉट एवर रीजंस, मे बी आपको अपने दांत दिखाने हैं या आपको दांत को घिसवाना है, आपको रूट कैनाल करानी है, आपको फिलिंग करानी है, कुछ भी कराना है. ठीक है, तो उसी लंबी सी लिस्ट होनी चाहिए, किसी भी चीज की हो सकती है. तो वॉट एवर यू कैन थिंक ऑफ, अगर छोटा सा भी काम है आपको घर में, आपको अपना कबर्ड अरेंज करना है, आप उसको भी टू डू लिस्ट में डाल दो. तो ये लंबी सी लिस्ट होनी चाहिए, ठीक है, जो भी आपके पेंडिंग काम है. और हम सबके बहुत सारे होते हैं, कभी कभी हमको कुछ ऑर्डर करना होता है ऑनलाइन, वो उसमें भी हम प्रोकेस्टिनेट करते हैं, कल कर देंगे, परसों कर देंगे, तब कर देंगे. मतलब ये नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि कोई भी चीज चाहिए, जस्ट डू इट, यू नो, पुट इट. तो आज हमको तरीका मिलेगा कि किस तरह से हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन और ग्रैटिट्यूड दोनों को यूज करके कोई भी सी चीज, कोई भी समस्या, कोई भी प्रॉब्लम, किसी भी, जो भी हमको करना है, हम उसको किस तरह अपनी जिंदगी में चिपका सकते हैं, मैग्नेटाइज कर सकते हैं, चुंबक की तरह हमारे पास मैग्नेटाइज हो जाएगा. ठीक है, तो ये वाली आज की प्रैक्टिस है. तो इसमें यही लिखा हुआ है कि देखो, थैंक यू को ना अपना बेस्ट फ्रेंड बना लो. अगर आपकी जिंदगी में चाहे कोई हो चाहे नहीं हो, या फिर कोई बेस्ट फ्रेंड नहीं है, आप ग्रैटिट्यूड को बेस्ट फ्रेंड बना लो, बिकॉज वो आपका साथी मरते दम तक और अगले जन्म में भी रहेगा. यू नो, लाइक इट इज नॉट दैट इस जन्म में डिपार्ट हो जाएगा, इट विल ऑलवेज बी देयर. सो इसमें बहुत क्लियरली लिखा हुआ है दैट, यू नो, जैसे बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं, दे विल नेवर फेल यू डाउन. आप कुछ भी उनसे शेयर करो, वो जज नहीं करते, अगर वो जेन्युइन फ्रेंड है. ठीक है, अगर वो जेन्युइन फ्रेंड है तो आप कुछ भी बोलोगे ना, वो सारा काम छोड़ के आप उनकी प्रायोरिटी हो गए उस टाइम. ठीक है, बाकी सारी चीजें, चाहे वो कितने भी बिजी हो, कुछ भी रहते हो, यू नो, लाइक सो एवरीथिंग बिकम्स सेकेंडरी टू देम व्हेन यू नो, लाइक जब भी जो बेस्ट फ्रेंड होते हैं, इजंट इट, आपने उनको बोला दैट दिस इज व्हाट आई एम फीलिंग राइट नाउ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, वो अपना सारा काम. अगर वो फेक फ्रेंड है तो बोलेंगे, लुक, मेरे पास तो टाइम नहीं है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, तुम अपना देख लो. अगर वो रियल फ्रेंड है ना, वो आपको प्रायोरिटाइज करेंगे अपने सारा काम छोड़ के, एंड दे विल ट्राई एंड टॉक टू यू, राइट? दिस इज व्हाट फ्रेंड्स आर फॉर. सो इट सेज, पहले तो हमको खुद को वो फ्रेंड बनना सीखना चाहिए. ठीक है, कि कभी भी किसी के भी लाइफ में कैसा भी मोमेंट आ सकता है, किस तरह से हम सपोर्ट कर सकते हैं, है ना. वैसे ग्रेटिट्यूड हमारा बेस्ट फ्रेंड है, उसको भी बेस्ट फ्रेंड बना लो. इन योर टीम ऑफ बेस्ट फ्रेंड्स दैट यू हैव, आप थैंक यू को अपना बेस्ट फ्रेंड बना लो, एंड इट विल नेवर फेल यू. वो आपको कभी हताश नहीं करेगा, कभी आपको लेट डाउन नहीं करेगा, और जितना ज्यादा आप उस पर रिलाई करोगे, उतनी ज्यादा आपकी जिंदगी बदलेगी. ठीक है, और आपकी लाइफ एनरिच होती जाएगी.
सो दिस इज वॉट इज अबाउट द प्रैक्टिस टूडे. तो इसमें यही है कि कोई भी प्रॉब्लम है जो आपको बहुत ज्यादा मैटर कर रही है, नहीं भी मैटर कर रही है, ठीक है, तो या टाइम नहीं मिल रहा है, जो भी है, ठीक है, या आपको करने का बिल्कुल दिल नहीं है, कुछ चीजें ऐसी होती है वी जस्ट डोंट फील लाइक डूइंग, यू नो, मे बी किसी के घर जाना है, आपको वो लोग नहीं पसंद है, लेकिन कुछ इवेंट है, जाना चाहिए ना, अच्छा लगता है, देखो रिश्ते तो निभाने पड़ते हैं, तो फिर आप उनके नहीं मन कर रहा है, आप वहां पे आप उसको टू डू लिस्ट में डाल दो और फिर अपना दिमाग मत लगाओ उस पर कि कैसे, हाउ विल आई गो, मैं क्या पहनूंगी, मैं क्या करूंगी, मुझे क्या गिफ्ट लेके जाना है. आपने अपनी टू डू लिस्ट में डाल दिया ना, अब पीपल इवेंट सर्कमस्टांसेस इस तरह से गैदर होंगे, ठीक है, कि आपका वो अपने आप पूरा हो जाएगा. मतलब वो काम कैसे होगा, जादू की तरह आपको समझ भी नहीं आएगा कि ये कैसे हो गया एकदम से. इट इज सो इजी, ठीक है. तो सबके पास कहते हैं 24 घंटे ही होते हैं, ठीक है, किसी के पास 26 नहीं होते, although we would want that हमारे पास काश 48 hours हो, but ऐसा होता नहीं है. उसी 24 घंटे में we need to do everything and that is what's most important to us. So इसलिए हमको कोई जरूरत नहीं है आपसे frazzled होने की, परेशान होने की, ये सोचने की कि ये कैसे काम होगा, मैं वहां कब जाऊंगी, मेरा ये काम कैसे होगा, मेरे उससे बात करनी है, मुझे उस पर्सन को मुझ पे गुस्सा आ रहा है, let me try and talk and all that, nothing. ठीक है, सो यू जस्ट हैव टू लीन ऑन ग्रैटिट्यूड. अपनी लिस्ट बना के आपको उसको बहुत सारा, मतलब ऐसे विजुलाइज करना है एज इफ यू नो कि वो यूनिवर्स हैज गिवन यू द सिचुएशंस कि आपके वो सारे काम बहुत आराम से हो गए और आपको एडवांस में ही थैंक यू देना है. जब एडवांस में ही थैंक यू दे देते हैं तो उसके बाद एवरीथिंग फॉल्स इनटू प्लेस, है ना. तो इसमें कुछ कुछ एग्जाम्पल दिए हुए कि टू डू लिस्ट में आप क्या क्या चीजें डाल सकते हो. सो लाइक आपकी कोई चीज खो गई है, यू वॉन्ट टू फाइंड दैट, आपको वो ढूंढनी है, ठीक है, ये हो सकता है. आपको पेट ढूंढना है, ठीक है, बेबी सिटर ढूंढना है अपने बच्चों को देखने के लिए. मे बी आप जॉब करते हो और आपके बच्चों को देखने के लिए कोई नहीं है, तो आपको बिल्कुल मदर जैसा बेबी सिटर चाहिए जो उनको माँ जैसे प्यार करे, उनका ध्यान रखे, ठीक है. या आपको बहुत ग्रेट हेयर ड्रेसर चाहिए, बहुत अच्छा डेंटिस्ट या डॉक्टर चाहिए, और आपके बेस्ट एफर्ट्स के बावजूद आपको वो नहीं मिल पा रहे हैं ना, तो आपके मन में पूरे टाइम रहेगा कि ये क्या है, मेरा काम पूरा नहीं हो रहा और समथिंग, या फिर किसी से डिस्प्यूट हुई है या सिचुएशन वर्स होती जा रही है, ठीक है. तो अपना दिमाग मत लगाओ और परेशान मत हो उसके लिए, परेशानी से कुछ हल नहीं होता है, ठीक है. सो ये मैजिकल टू डू लिस्ट में हम ये पूरी लिस्ट बनाएंगे और ये सारी चीजें मेंशन कर देंगे जो जो हमको करनी है, जो हमारे दिमाग में चल रही है, ठीक है. एंड यू विल बी अमेज्ड एट द रिजल्ट्स, ये लिखा हुआ एक्सक्लेमेशन मार्क के साथ. इसीलिए आज हम ग्रैटिट्यूड की इन्फिनिट पावर को, ठीक है, ज्वाइन करेंगे लॉ ऑफ अट्रैक्शन से और फिर इस तरह देखेंगे कि किस तरह से हमारी वो सारी चीजें हो जाती है. एंड ये हमारा जॉब भी नहीं है सोचने का कि कैसे होगा. यू विल नॉट नो हाउ इट विल हैपन बट इट विल हैपन, ठीक है. आपको समझ भी नहीं आएगा कि कैसे हो गया है, बट ये हो जाएगा एंड इट विल बी डन फॉर यू. बट कैसे होगा, दैट्स नॉट योर जॉब. ओके, हाउ में कभी मत पढ़ना, हमेशा इंजॉय करो रिजल्ट्स को. हाउ में पढ़ गए तो आप ब्लॉक कर रहे हो उस चीज को अपने पास आने से, दैट मींस यू आर नॉट ट्रस्टिंग समवन, ठीक है. हमारा क्या काम होगा, हमारा जॉब ये नहीं कि कैसे होगा, हमारा जॉब बस ये है दैट बी एज ग्रेटफुल एज यू कैन बी फॉर व्हाट यू वांट डन राइट नाउ एज इफ वो ऑलरेडी हो चुका है एंड लेट द मैजिक हैपन, ठीक है. तो आज हमको यही टू डू लिस्ट क्रिएट करनी है जिसमें 5, 10, 15, 20, 25 व्हाटएवर नंबर ऑफ थिंग्स दैट यू वांट डन फॉर यू, दे शुड ऑल बी देयर एज पार्ट ऑफ योर टू डू लिस्ट, ठीक है. और कोई भी करंट प्रॉब्लम हो, छोटी चीजें हो, बड़ी चीजें हो, कुछ भी हो, ठीक है, वो सारी चीजें बैठ के सोचो एक बार कि क्या क्या वो चीजें हैं जो मुझे अभी अकम्प्लिश करनी है, ठीक है. बैठ के एक बार सोचो, sit at one place, think that what are the things जो मुझे अभी करनी है, okay, ये करना है, driving license का कुछ करना है, maybe आधार कार्ड पे photo update करनी है, maybe ये बनाना है, maybe you know कहीं और जाना है, shopping करनी है, किसी के लिए gift खरीदना है, तो कोई बहुत लंबी चीजें होती है कई बार, so उनकी पूरी लंबी सी list बनाओ और फिर जब list बन जाएगी उसके बाद उसमें से priority वाली 3 topmost things आप choose करो, ठीक है. लिस्ट पूरी बनानी है एंड दिस इज अ रिटन प्रैक्टिस, दिस इज नॉट एन ओरल प्रैक्टिस, लिख के करने वाली प्रैक्टिस है.
तो पूरी लिस्ट बनाई, उसमें से तीन आप टॉप मोस्ट जो आपकी प्रायोरिटी है ठीक है उनको चूज करो, एंड उसमें एंड वन एट अ टाइम उनको इमेजिन करना है दैट वो चीज मैजिकली हो गई है और आप क्या फील कर रहे हो उसके बाद. लोगों की कॉन्ग्रेचुलेशन सुनो, हैंडशेक फील कर सकते हो. अगर आपको हेयर ड्रेसर चाहिए था और अपना हेयर कट आपको बहुत बढ़िया, यू वॉन्टेड अ वेरी नाइस ग्लैमरस हेयर कट एंड अ लुक ठीक है, इमेजिन दैट पीपल जिनकी आवाजें आपको पता है कि वो लोग आपको कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, वाओ कहाँ से कराया, you know it's so beautiful, you're looking gorgeous or whatever it is that you can think of, okay, that way. Aur fir imagine karo ki sare people, circumstances, events sab aapki taraf move ho gaye aur aapka kaam itne acche tarike se ho gaya hai, all done, all sorted, all solved for you, aur aap massive thanks de rahe ho, thanks nahi de rahe ho, aap massive thanks de rahe ho in return for having it being done. अब मैसिव थैंक्स कैसे देते हैं आप कैसे दोगे, आप ये सोचो, यू वांट टू हग अ पर्सन एंड डू इट, यू रियली वांट टू बी लाइक ये, और यू वांट टू डू समथिंग व्हिच इज व्हाटएवर ठीक है, इस तरह से. सो जिस भी चीज के लिए गिव अ मैसिव थैंक्स इन रिटर्न फॉर इट हैविंग बीइंग डन, और वन मिनट ईच को विजुअलाइज करना है कि किस तरह वो यू नो कंक्लूड हो गई है, वो आपका जो भी काम था वो हो गया है और आप कितने खुश हो कि इतने टाइम से अटका हुआ था, आई एम फाइनली इट्स डन, आई एम फीलिंग सो लाइट इन माय हेड, एंड यू नो इमेजिन योरसेल्फ शेयरिंग दैट विद समवन हुम यू नॉर्मली शेयर विद. सो वन मिनट के लिए विजुअलाइजेशन में शेयरिंग करनी है ठीक है, और ये सोच के, और फिर उसके बाद थैंक यू यूनिवर्स मेरा ये काम करने के लिए, फाइनली मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, और व्हाटएवर इट इज मैसिव थैंक्स जैसे देते हैं ठीक है. और बाकी के दो चीजों को भी सिंगल शॉट में आप ये प्रैक्टिस करो. तो हमने तीन प्रायोरिटी वाली चीजें, अपनी लिस्ट बहुत लंबी बनाई थी जिसमें मे बी 12-13 चीजें हैं, उसमें से विजुअलाइज तीन को ही करना है, जो तीन सबसे प्रायोरिटी वाली चीजें आपकी ठीक है, एक के बाद एक विजुअलाइज करना है ठीक है उसी टाइम पे. एंड देयर इज इट सेज दैट रिमेम्बर, अच्छा ये यहां से पढ़ना है हमको, सॉरी सर. हाँ जी रीना जी मैम, रिमेम्बर नहीं मैम ये पढ़ लिया था. अच्छा पढ़ लिया था ये वाला. जी या सो इट सेज दैट रिमेम्बर दैट द लॉ ऑफ अट्रैक्शन सेज लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, दैट मींस जब हम थैंक यू करते हैं ना तभी वो चीज रियलाइज होती है, जब तक कंप्लेनिंग मोड में रहेंगे तब तक वो चीज रियलाइज नहीं होती है ठीक है. इसलिए सो इट सेज दैट प्रॉब्लम्स पे फोकस मत करो, हमको सोल्यूशन ओरिएंटेड. हम अभी तक जिंदगी भर ये वाला इशू कर रहे थे दैट हम अपनी प्रॉब्लम्स पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहे थे, हम सोल्यूशन पे नहीं करते हैं कभी भी. कोई भी प्रॉब्लम होती है उसको बार बार बताएंगे, उसके बारे में सोचेंगे, फिर उसको ब्रू करेंगे अपने दिमाग में, फिर अपना दिमाग लगाएंगे. हम बहुत भेजा यूज करते हैं अननेसेसरी ठीक है, फिर अपना दिमाग लगाएंगे कि अच्छा ये है ऐसा है, हाँ उसने पहले भी ऐसे किया था, उसने अभी भी ऐसे किया है. यू डोंट हैव टू थिंक ऑल दैट, वी हैव टू train our mind muscle to become more solution oriented, which we are not right now. Okay, we are not solution oriented right now. So we have to mental muscle banana padega humko ki hum hamesha solution oriented rahe, yani ki hum current issue ko us tarah dekhen as if wo already blessing hai hamare liye aur wo kaise ho gayi hai puri. ठीक है, दैट्स व्हाट इट सेज हियर, यू हैव टू बी अ मैग्नेट टू द सॉल्यूशन, नॉट अ मैग्नेट टू अ प्रॉब्लम, वी आर मैग्नेट्स टू प्रॉब्लम्स. ओके, सो बीइंग ग्रेटफुल दैट यू हैव द सॉल्यूशन एंड दैट इज हैड बीन रिजॉल्व्ड अट्रैक्ट्स द सॉल्यूशन. ठीक है, यहां से पढ़ना है शायद, रोना अपनी स्टोरी बता रही है. To demonstrate how powerful this magical practice is, I want to share a story with you about my daughter who used this practice to attract her lost wallet back to her. After being out one night, my daughter discovered the next morning that she did not have her wallet and she had no idea where she might have lost it or even if it had been stolen. She called the restaurant where she went to dinner, the taxi company she used to come home and the local police station, and she searched the streets and knocked on surrounding doors, but no one had found her wallet. Other than the fact that my daughter's wallet contained the usual precious things in it, including all her bank and credit cards, driver's license and cash,
Her biggest concern was that her wallet contained no current contact information because she had been overseas for some time. She didn't have a publicly listed phone number, and with a common surname, there seemed to be no hope. But despite the seemingly impossible obstacles, my daughter sat down, closed her eyes, and got a picture of her wallet in her mind. She visualized that she was holding her wallet in her hands. She opened her wallet. She went through all its contents, and she felt enormous gratitude that she had her wallet and everything in it back and in her hands. For the rest of the day, whenever she thought of it, again my daughter imagined she had her wallet in her hands, and she felt enormous elation and gratitude that her wallet had been returned to her. Later that night, she received a call from a farmer who lived 100 miles away, saying that he had found her wallet. The extraordinary part of this story is that the farmer had found the wallet in the street outside my daughter's home in the early hours of the morning, and he immediately searched the wallet looking for contact details. He made several calls in trying to find its owner, but to no avail, and so he gave up and drove back to his farm with the wallet. But while he was walking out in the fields at his farm, the wallet kept nagging and nagging at him, and he decided to search through it one last time. He found a small piece of paper with a man's Christian name written on it, and so he put the Christian name together with my daughter's surname and called directory assistant. There was just one listing for that Christian name and surname. The farmer called the phone number, and it was the home of my daughter's father. To this day, we do not know how the farmer got that phone number because it was an unlisted number. We called directory assistance ourselves several times after this happened, and the response every time was, "Sorry, there is no listing for that name." From 100 miles away, through the most extraordinary sequence of seemingly impossible events, my daughter's wallet was returned to her intact. She fulfilled her part in being grateful that she had her wallet back. And as must happen, gratitude performed its magic and moved every person, circumstance, and event to return her wallet to her. The magical power of gratitude is available for you to use as well. And it always has been. You just had to discover it for yourself and learn how to use it. Magic practice number 18, the magical to-do list. Number one, count your blessings. Make a list of 10 blessings. Write why you are grateful. Reread your list, and at the end of each blessing, say thank you, thank you, thank you, and feel as grateful for that blessing as you can. Number two, create a written list of that most powerful things or problems you need done or solved. Title your list the magical to-do list. Number three, choose three of the most important things from your list, and one at a time, imagine that each thing has been done for you. Number four, spend at least 1 minute each thing, believing it is done and feeling enormous gratitude in return. Number five, just before you go to sleep tonight, hold your magic rock in one hand and say the magic words, "Thank you for the best thing that happened during the day." Yeah, thank you so much, Reena, for such loud, clear, crystal clear voice and very good diction you have. Thank you so much. Thank you, ma'am.
ओके सो हियर देन वो हमने देखा था रोंडा बा ने अपना एग्जांपल दिया है अपनी डॉटर का कि उनकी डॉटर उसी सिटी में रहती है अमेरिका में जिसमें वो रहती हैं तो वो अपनी ऑब्वियसली डॉटर मैरिड है अपने हस्बैंड के साथ रहती हैं तो वो यहाँ मतलब आती रहती हैं रोंडा बर्न के घर पे भी क्योंकि वो लोग सेम सिटी में रहते हैं तो उनका उनकी डॉटर का एग्जाम्पल उनकी डॉटर बहुत पावरफुली फॉलो करती है ये वाली प्रैक्टिसेस इनफैक्ट शी इज बीन पार्ट ऑफ स्क्रिप्टिंग द बुक ऑल्सो सो उनकी डॉटर ने उनका वॉलेट खो गया था वो रात में पार्टी करने गई थी अपने फ्रेंड्स के साथ में किसी रेस्टोरेंट में तो उसके बाद से उनको वॉलेट नहीं मिल रहा था तो वो बहुत परेशान हुई जब उनको पता लगा सुबह कि उनका वॉलेट नहीं है तो उन्होंने हर जगह ढूंढा उन्होंने पुलिस को फोन किया जैसे नॉर्मली होता है हम लोग परेशान हो जाते हैं अगर स्पेशली अगर हमको पता है उसमें सारे डेबिट कार्ड्स क्रेडिट कार्ड्स हैं प्लस हमारे आईडी प्रूफ्स भी बहुत सारे होते हैं उसमें तो उनका भी ऐसा ही था और वो लोग ये लोग अमेरिकन तो है नहीं अमेरिका में वॉलेट खोया था लेकिन यू नो लाइक बिलोंग कहीं और करते हैं मतलब ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन ओरिजिन के लोग हैं ये लोग तो फिर जब वहां गए थे तो इनके पास एज सच अमेरिका के लिस्ट में इनका कोई नंबर ही नहीं था मतलब अमेरिका के जो रेजिडेंट लिस्ट में इनका कोई नंबर नहीं था बिकॉज ये लोग अभी आए थे बिल्कुल यहाँ पर और उनका वॉलेट खो गया अब उनको समझ में नहीं आया पहले उन्होंने नेबर से पूछा घर के सामने जो लोग आजू बाजू नजर आए उनसे पूछा पुलिस को बताया लेकिन उनको कोई वॉलेट नहीं मिला ठीक है उसके बाद उनकी डॉटर को लगा कि ठीक है ये तो मैं मतलब बहुत हाव में जा रही हूँ कि क्या है ऑल दैट तो देन शी स्टार्टेड यूजिंग द लॉ ऑफ अट्रैक्शन और उन्होंने विजुअलाइजेशन किया जिसमें उनको उन्होंने ये देखा कि वो वॉलेट उनके पास आ गया है और उसकी जो फील थी लुक एंड फील को इमेजिन किया कैसा वो दिखता है कैसा वो हाथों में फील होता है फिंगर्स के बीच में उन्होंने इमेजिनेशन में वॉलेट को खोला उसमें सब कुछ इंटैक्ट रखा हुआ था और उन्होंने बहुत सारा ग्रैटिट्यूड अपने वॉलेट को दिया और पूरा दिन उन्होंने ऐसे ही बिता दिया यू नो लाइक ग्रैटिट्यूड करके कि थैंक यू यूनिवर्स फॉर आई गॉट माय वॉलेट बैक और उसमें सब कुछ वैसा ही आई एम सो ग्रेटफुल थैंक यू यू नो फॉर गिविंग मी दैट पावर एंड मेकिंग मी अंडरस्टैंड द पावर एंड ऑल ऑफ दैट ठीक है उसका रिजल्ट क्या हुआ एक्चुअली वो वॉलेट सुबह के टाइम अर्ली आवर्स में फार्मर को मिला था और वो फार्मर 100 miles दूर रहता था यू नो मतलब अपने जो भी जहां पे भी कंट्री साइड में कहीं पे रहता होगा अब वो वॉलेट वो उठा के चला गया और जैसे ही वो अपने घर पहुंचा जब अपने वॉलेट वो फार्मर जब अपने फार्म पे पहुंचा वहां पे उसने बहुत कोशिश की कि वो वॉलेट खोल के कोई नंबर या कोई कॉन्टैक्ट उसको मिले जहां पे वो कनेक्ट कर दे और वापस से वो वॉलेट वापस कर दे ओनर को लेकिन वो नहीं हुआ उसके बाद उसने हताश होके वो वॉलेट रख दिया और वो अपना काम करने लगा लेकिन बेटी यहाँ रोंडा बर्न की लगातार ग्रैटिट्यूड कर रही थी और विजुलाइज कर रही थी कि वो वॉलेट उसके हाथ में वापस आ गया है और थैंक यू कर रही थी तो ग्रैटिट्यूड इतनी पावरफुल वो होती है मतलब उसकी जो इफेक्ट होता है दैट वो फार्मर स्पेशली अपना काम छोड़ के वापस गया अपने घर पे वहां उसने वॉलेट उठाया और ग्रैटिट्यूड की मैजिकल पावर के वजह से उसको पता नहीं कोई नाम मिला उसको फिर से वो हुआ कि नहीं मतलब वो फर्स्ट नेम मिला उसने फिर वो जो लिस्टिंग थी यू नो उस पे जो सारे नंबर्स की जैसे यूएस में सारे रेजिडेंस की लिस्टिंग होती है तो उसने सेकंड नेम के साथ कंबाइन किया पता नहीं कैसे हुआ और कोई वियर्ड सा नंबर निकला वहां उसने फोन किया और वो फोन नंबर था रोंडा बर्न के एक्स हस्बैंड का पॉल का जिनके बारे में हमने कुछ सेशन पहले पढ़ा था 3 सेशन पहले ठीक है तो वो उनका नंबर निकला यानी कि जो बेटी के पापा थे करंट हस्बैंड नहीं थे रोंडा बर्न के क्योंकि इनका डिवोर्स हो गया था तो वो बेटी के पापा के पास वो नंबर गया कैन यू बिलीव इट उन्होंने उस नाम को मतलब फार्मर में उस तरह से यूनिवर्स की पावर की वजह से इतनी विजडम आई कि उनको ये पता लगा कि ये क्रिश्चियन नेम है इसको इस क्रिश्चियन सरनेम के साथ कंबाइन करके देखते हैं क्या पता ये इनका नंबर है और एक ही नाम से कंबाइन किया और वो उनके बेटी के फादर का नंबर निकला और वो कॉल गई यूके सीधे ठीक है एंड इमेजिन उनकी वजह से फिर फाइनली उन्होंने बताया कि हाँ ये मेरी बेटी का वॉलेट है मतलब मेरी बेटी का नाम ये है और उन्होंने अपनी डॉटर को कहा और फाइनली डॉटर जाके उनसे लेके आई फार्मर से कैन यू बिलीव इट और फिर फाइनली जब वॉलेट वापस मिल गया तो रोंडा बर्न ने और उन्होंने बेटी ने देखा मतलब पूछा मालूम किया कि कहाँ से वो नंबर मिला है तो ऐसा कोई नंबर उस लिस्ट में था ही नहीं सो हाउ डिड इट हैपन इसीलिए कहते हैं ना कुछ चीजों का कोई रीजन नहीं होता इसलिए अपना दिमाग मत लगाओ ठीक है देर आर सम थिंग्स दैट हैपन्स बाय जादू
यू डोंट नो हाउ इट हैपेंस. यू नो ऐसे ही लगता है कि ये तो गॉड्स ग्रेस है, ये पता नहीं कैसे हो गया. यू नो जैसे कोई ऐसे लग रहा है ना, कहते हैं ना जब हम यूनिवर्स ऑलवेज हैज माई बैक, मतलब देयर सो मेनी थिंग्स दैट हैपन विद मी ऑल्सो दैट यू नो इट्स सो मिस्टिकल, इट्स सो मैजिकल. इट इज जस्ट दैट मैं बस थैंक यू दिल से कर देती हूँ, आगे बढ़ जाती हूँ. यू नो बस थैंक यू यूनिवर्स, मुझे पता है कि मतलब मेरे साथ मेरे आसपास, मुझे तो कभी कभी ऐसे लगता है कि मेरे आसपास ने एक सर्कल है यूनिवर्स ने बनाया हुआ है प्रोटेक्शन का और सक्सेस का और ग्रोथ का, और अपने आप वो चीजें आती जाती है. मतलब किस तरह से व्हेन यू नो लाइक छोटी छोटी चीजें होती है कि यू जस्ट वॉक इनटू एन एयरप्लेन एंड यू टोल्ड दैट यू अपग्रेडेड टू अ बिजनेस क्लास. Why there are so many people, I think 300 or 400 people in the flight. Why only Deepti Verma is chosen? Ki theek hai, you know, like are you upgraded to a business class? Okay, how does it happen? I have paid the same like 8,000 rupees from my normal flight ticket. Okay, it just so happens, right? Sometimes you don't know why you are the one who's paid. Why? Because you're magnetizing because of gratitude all the time. Hai na? क्यों मैं जब यहाँ से सिंगापुर गई पूरी फ्लाइट मुझे बार बार वो बोल रही है कि फ्लाइट इज फुल, फ्लाइट इज फुल, और मेरे साथ वाली दोनों सीटें खाली थी. इट वॉज एन इकोनॉमी क्लास दो, मतलब दोनों सीटें खाली थी. यू नो एंड आई जस्ट स्ट्रेच्ड माय लेग्स बिकॉज इट वॉज लाइक रात को 11 बजे की फ्लाइट एंड आई वॉज क्वाइट टायर्ड बाय देन एंड आई हैड टू बी वेरी फ्रेश फॉर द नेक्स्ट डे बिकॉज वी हैड बिग प्लान्स. ओके सो इट जस्ट सो हैपन्स समटाइम्स आई एम लुकिंग फॉर समथिंग यू नो and I get the answer. So it is like that. Yesterday I was thinking of something, ye kisi cheez ke bare mein, aur bahut sad feel kar rahi thi, and suddenly board ek samne chamka airport pe terminal 3 pe, theek hai, us pe likha hua tha love yourself bold. Okay, this is just my message that I got, you know. So this is how it happens. When you really think ये हो जाएगा तो मैं खुश हो जाऊंगी, ऐसे होगा तो मैं happy हो जाऊंगी, ये हो जाएगा तो मेरी life बहुत अच्छी हो जाएगी. No, love yourself. You have a lot. You don't have to bank on your outside things, you know, to make yourself happy. So अपने आप ही चीजें होती है, और ये बहुत powerful example है Rhonda Byrne की daughter का, because किस तरह से इनको सब कुछ मिला. तो इसमें यही लिखा हुआ है that magical to-do list जो हम बनाएंगे ना, उसको title जरूर कर देना, ठीक है, उसको title करना होगा My magical to-do list. My magical to-do list. फिर आप अपनी लिस्ट बनाना, ठीक है, 10, 15, 8, 5, 7 जितने भी है, उसमें से विजुअलाइजेशन 3 को करना है ना. That means today's practice is not just writing, it is also imagination. So it is writing plus imagination. Okay, that is what. 3 को इमेजिन करना है जो आपकी सबसे ज्यादा टॉप प्रियोरिटी है, और मैसिव थैंक्स देना है. ये ध्यान रखना, सिर्फ थैंक यू नहीं देना कि थैंक यू यूनिवर्स, एक्साइटमेंट जॉय को भर के थैंक यू देना है, तभी जाके पूरा होगा, बिकॉज एवरीथिंग इज अबाउट इमोशन. ठीक है, और फिर मैजिकल टू डू, बाकी की प्रैक्टिस वही है. सुबह सुबह काउंट माई ब्लेसिंग्स, 10 ब्लेसिंग्स हमको लिखनी है, फिर लिस्ट को रीरीड करना है, ठीक है, और फिर उसको रीरीड करके हर एक को थैंक यू 3 बार बोलना है. और आज हमको रिटन लिस्ट बनानी है, उसको टाइटल करना है द मैजिकल टू डू लिस्ट. प्लीज उसको माई मैजिकल टू डू लिस्ट कर देना, ठीक है, ओन इट सो दैट इट कम्स टू यू वेरी फास्ट. और फिर उसमें से 3 चीजें निकालनी है जिसको आपको इमेजिन करना है, और उनको मिनिमम 1 मिनट विजुअलाइज करना है, मिनिमम 1 मिनट, आप 5 मिनट भी कर सकते हो, ठीक है. और ये सोचना है कि वाओ वो हो गई है, वाओ कितना मजा आया, आई एम फीलिंग सो रिलीव्ड एंड इट्स रियली सो नाइस, एंड यू नो जिस भी तरह से, एंड फील इनॉर्मस ग्रैटिट्यूड. सो मैसिव एंड इनॉर्मस लिखा हुआ है ग्रैटिट्यूड देने के लिए, ठीक है, वो करना पड़ेगा हमको. और रात को मैजिक रॉक प्रैक्टिस, विच इज जस्ट बिफोर वी गो टू स्लीप, वी हैव टू होल्ड अ मैजिक रॉक, अपना जादुई पत्थर अपने हाथ में हम पकड़ेंगे, मुट्ठी बंद करेंगे, और फिर पूरे दिन भर की सारी चीजों को सोचेंगे, ये हुआ कितना अच्छा था, दिस हैपेंड विच वॉज रियली नाइस, देन दिस हैपेंड थैंक यू, और ये हुआ थैंक यू, उसमें से बेस्ट चीज उठानी है, उसको थैंक यू बोल के सोना है. दिस इज द प्रैक्टिस, माय मैजिकल टू डू लिस्ट. ओके, नाउ वी गो टू द अदर बुक विच इज पावर ऑफ द सबकॉन्शियस माइंड, और उसमें हम एक फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं, एक नया चैप्टर मैराइटल प्रॉब्लम्स के लिए. योर सबकॉन्शियस माइंड एंड मैराइटल प्रॉब्लम्स. ओके, सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी. अगर जिसकी भी रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम्स हैं, दे कैन अप्लाई दीज
ओके, बट इसमें हमने ये भी सीखा है कि जैसे मनी वाला चैप्टर था, वो मनी को आप हेल्थ से भी रिप्लेस कर सकते हो. मतलब जो मनी अफर्मेशंस थी ना, दैट आई एम अ मैग्नेट टू मनी, इंस्टेड ऑफ दैट यू कैन से आई एम अ मैग्नेट टू परफेक्ट हेल्थ. ठीक है, दैट इज ऑल्सो देयर इन दिस. सो या लेट्स गेट रीडिंग योर सबकॉन्शियस माइंड एंड मैरिटल प्रॉब्लम्स. मैरिटल इज शादी से रिलेटेड. सो मी टू यू रीडिंग. Yeah, please do. Your subconscious mind and marital problems. Ignorance of the function and powers of the mind is the cause of all marital trouble. Each using the law of mind correctly can solve friction between husband and wife. By praying together, they stay together. The contemplation of divine ideals, the study of the law of life, the mutual agreement on a common purpose and plan, and the enjoyment of personal freedom bring about the harmonious marriage, that wedded bliss, that sense of oneness where the two become one. The best time to prevent divorce is before marriage. It is not wrong to try to get out of a very bad situation, but why get into the bad situation in the first place? Would it not be better to give attention to the real cause of marital problem? In other words, to really get at the root of the matter involved. As with all other problems of men and women, the problem of divorce, separation, annulment, and endless litigation are directly traceable to the lack of knowledge of the working and interrelationship of the conscious and the subconscious mind. या सो इंट्रोडक्शन में यही है कि अगर बहुत ज्यादा मैरिटल प्रॉब्लम्स चल रही है और वो सिचुएशन आ गई है कि सेपरेशन या डिवोर्स की सिचुएशन आ रही है और यू आर नॉट इंजॉइंग द मैरिज और मैरिटल ब्लिस, इट इज रिटन फॉर देम दैट ये पूरी तरह से अपनी सबकॉन्शियस माइंड से निकलती है, बिकॉज जो नेगेटिव थॉट्स हमारे दिमाग में पूरे टाइम रहते हैं ये उसके कारण होता है. व्हाइल ही सेज दैट, मतलब डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने बहुत क्लियरली बताया है कि वो ये कहने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कि आप लोग अगर बहुत सफर कर रहे हो तो उसमें सफर करते रहो. ठीक है, ये नहीं है. He says that you can get out of that marriage. अगर बिल्कुल ही आपको टॉक्सिक रिलेशनशिप लग रही है और आपको लग रहा है कि मोर देन हैप्पीनेस आ रही है उसमें से, उससे आपको मोर स्ट्रेस आ रहा है. किसी भी रिलेशनशिप से अगर आपको मोर स्ट्रेस आ रहा है, ठीक है, रिलेशनशिप्स आर मेंट फॉर म्यूचुअल हैप्पीनेस, राइट. अगर हैप्पीनेस की बजाय आपको पूरे टाइम किसी रिलेशनशिप से स्ट्रेस आ रहा है, इट नीड्स करेज टू गेट आउट ऑफ इट. यू नो, मतलब कब तक कोई कॉम्प्रोमाइज करे ना, हेल्थ खराब हो जाएगी और प्लस हमारे इमोशंस इतने नेगेटिव होंगे, दैट मींस एनर्जी इनटू मोशन. कौन सी एनर्जी है इनटू मोशन, पॉजिटिव एनर्जी की नेगेटिव एनर्जी, उसको तो इसमें है. बट देयर इज ऑलवेज यू नो अ चांस दैट अगर दो लोगों के बीच में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो वो दोबारा से उनकी सिचुएशन रिवाइव हो जाए. सो इसीलिए उन्होंने लिखा है कि द बेस्ट टाइम टू प्रिवेंट डिवोर्स इज बिफोर मैरिज, है ना. बिफोर मैरिज मतलब शादी के पहले, शादी भी नहीं हुई है उसके पहले आप डिवोर्स यू नो अपना अवॉइड करो. पहले से ही अपने एफर्मेशन और अपने आप को ये बताओ दैट जो भी आपकी मतलब पार्टनर होगा उसके साथ आपकी बहुत अच्छी, इसमें बहुत सारे एफर्मेशन भी हैं, ठीक है, तो वो सारे अप्लाई करने हैं. मतलब शादी होने के पहले ही, तो जिन लोगों की आप में से शादी नहीं हुई है उनके लिए तो ये बहुत मीनिंगफुल चैप्टर है, क्योंकि आप जब शादी के बंधन में जाओगे तो आप उस हिसाब से ही उसमें एंटर करो. अदरवाइज इतना ज्यादा कॉम्प्रोमाइजेस वाली लाइफ लोगों की होती है बिकॉज शादी हो जाती है, देन दे स्टार्ट एक्सपेक्टिंग ईच अदर टू बिहेव द वे दे वॉन्ट थिंग्स टू बी डन. You know, like, I want things to be done like that. I want things to be done. One, wife will complain, my husband doesn't give me time. He's like that. वो अपने माँ बाप की सेवा करता है, वो ये करता है. ठीक है, पति बोलेगा ये मुझे टाइम नहीं देती. आप बाहर, आप अपने अंदर ढूंढो ना खुशी. ठीक है, खुशी अगर आउटवर्ड ढूंढोगे हमेशा तो कोई ना कोई लेट डाउन करेगा, क्योंकि वो दूसरा इंसान है, वो आप थोड़ी है. वो आप जैसे कैसे उठता बैठता सोच सकता है, ऐसे नहीं कर सकता ना. उसकी अपनी जिंदगी है. बंधन में तो देखो कोई रह ही नहीं सकता. आप किसी को भी अगर वो खूंटे से टांग के रखोगे, जैसे वो गाय भैंसों को रखते हैं ना, बीच में वो लगा देते हैं और फिर उसके बाद यू नो दे आर बाउंड टू दैट पोल सो दैट दे डोंट रन अवे हियर एंड देयर.
ठीक है, तो अगर वैसे ही रिलेशनशिप में रहोगे तो ऑब्वियसली सिचुएशन माइट, बट वो फिर माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा हमको. तो हम देखते हैं आगे इन्होंने क्या वो बताया हुआ है. ठीक है, क्योंकि वो यही कह रहे हैं कि ये सारे कॉन्शियस माइंड से हम टॉक्सिसिटी सोच लेते हैं किसी भी रिलेशनशिप को लेके. ठीक है, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड को इसमें यूज करके कैसे आप अपनी सिचुएशन को बहुत सुंदर बना सकते हो, ये हम इसमें पढ़ेंगे. So next topic is the meaning of marriage. The meaning of marriage. Marriage to be real must first be on the spiritual basis. It must be of the heart. And the heart is the chalice of love, honesty, sincerity, kindness, and integrity are also forms of love. Each partner should be perfectly honest and sincere with the other. It is not a true marriage when a man marries a woman for her money, social position, or to lift his ego, because this indicates a lack of sincerity, honesty, and true love. Such a marriage is a farce, a sham, and a masquerade. When a woman says, I am tired working, I want to get married because I want security, her premise is false. She is not using the laws of mind correctly. Her security depends upon her knowledge of the interaction of the conscious and the subconscious mind and its application. Yeah, one second. For example, so, एक second, Amitu. तो इसमें first meaning of marriage बताया हुआ है कि partners have to be sincere and honest with each other, है ना? ये बहुत जरूरी है, नहीं तो शादी कैसे चलेगी. तो इसमें यही लिखा हुआ है कि अगर शादी इसलिए कोई कर रहा है कि उनके पास इतना पैसा है, उनके इतने बड़े बड़े घर हैं, उनके पास इतनी प्रॉपर्टी है, वो ऐसे करेंगे, वो बहुत, ये सब दिखावा होता है. इट इज जस्ट, इट्स ओनली अ फसाद. ओके, सो शादी डजंट हैव टू बी लाइक पैसे के लिए, या आपको लग रहा है यू नो उनकी फैमिली इतना बड़ा घर है, उस घर में हमारी बेटी जाएगी, या बेटे की शादी हो रही है और लड़की वाले बहुत ज्यादा रिच है तो वो इतने करोड़ की शादी कर रहे हैं, उनके पास इतना कुछ है. अगर इस रीजन से शादी हो रही है तो वो वैसे भी नहीं चलने वाली है ना, क्योंकि लक्ष्मी तो चंचल होती है और प्यार तो है ही नहीं उस शादी में, क्योंकि ये रीजन नहीं था दैट द पर्सन लव यू नो दे वांटेड टू स्पेंड द रेस्ट ऑफ द टाइम टुगेदर, है ना. अरेंज मैरिजेस में कई बार बहुत सारी ऐसी चीजें हम देखते हैं जो नहीं मैटर करती है. इट रियली डजंट मैटर कि कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, ये सारी चीजें भी तो हम देखते हैं ना. मतलब हम ये नहीं देखते हैं प्यार है, हम बहुत वैलिडेशन सोसाइटी का लेने के लिए शादी करते हैं कि लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे कि उसने क्रिश्चियन से शादी कर ली, लोग क्या कहेंगे उसने इस रिलीजन में शादी कर ली, लोग क्या कहेंगे, इन पचड़ों में रहते हैं. ठीक है, और जो असली मुद्दा होता है कि दोनों को साथ मिलजुल के रहना होता है, वो मुद्दा नहीं होता कि उनकी आपसी कंपैटिबिलिटी कितनी है. ठीक है, ये लास्ट चीज होती है. कई बार तो लड़का लड़की मिले ही नहीं होते हैं और मतलब इट्स ऑलरेडी डिसाइडेड कि उनकी शादी होने वाली है, फिर फाइनली वो मिलते हैं, फिर उसके बाद उनका जो भी है इस तरह से. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट रीजन क्या है शादी का, क्यों आप क्यों शादी कर रहे हो. इसलिए कर रहे हो क्योंकि आपको लग रहा है कि मैं बहुत अकेली रह ली, अब मुझे कोई पार्टनर चाहिए. ठीक है, इट्स अ रॉन्ग रीजन. ओके, यू हैव टू लव दैट पर्सन, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो इसमें एग्जाम्पल ये दिया हुआ है कि अगर वो फीमेल कहती है, लड़की बोलती है कि मैंने बहुत काम कर लिया, मैंने बहुत जॉब कर ली, अब मुझसे जॉब नहीं हो रही, अब बस मेरी शादी हो जाए ताकि मेरे पैसे का सप्लाई आता रहे. ठीक है, लाइक आई एम टायर्ड वर्किंग, आई वॉन्ट टू गेट मैरिड बिकॉज अब मुझे वो सिक्योरिटी चाहिए, फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात है ये, कि मैंने बहुत काम कर लिया, अब मुझे सिक्योरिटी चाहिए. ये गलत रीजन है शादी करने का. ठीक है, मतलब उसकी सिक्योरिटी, उसकी नॉलेज ऑफ, मतलब उसका कॉन्शियस माइंड कह रहा है कि बहुत मैंने जॉब कर ली, मैंने बहुत पैसा कमा लिया, अब मैं शादी कर लेती हूँ, अब मुझसे और पैसा नहीं कमाया जा रहा. मतलब आप उस रीजन के लिए शादी कर रहे हो, वो कहाँ टिकेगी वैसे भी, है ना. तो अब एक और एग्जाम्पल आगे दिया हुआ है, वो हम पढ़ते हैं. For example, a woman will never lack for wealth or health if she applies the technique outlined in the respective chapters of this book. Her wealth can come to her independent of her husband, father, or anyone else. A woman is not dependent on her husband for health
peace, joy, inspiration, guidance, love, wealth, security, happiness, or anything in the world. Her security and peace of mind comes from her knowledge of the inner powers within her and from the constant use of the laws of her own mind in a constructive fashion. Yeah. इसमें example में ये बता हुआ है कि अगर suppose female को लगता है कि मुझे security चाहिए, अब मुझे health चाहिए, मुझे अपने ऊपर पैसा खर्च करना है, मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए, तो चलो मैं शादी कर लेती हूँ किसी पैसे वाले को देख के, ठीक है. अब वो उस शादी में गई है तो उसमें लिखा हुआ है उन्होंने, डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने, कि पैसा और हेल्थ शादी पे डिपेंडेंट है ही नहीं. आप वैसे भी क्रिएट कर सकते हो, इजंट इट? यू कैन क्रिएट द वेल्थ. इतना तो हमको सिखाया है, यू नो, वेल्थ सक्सेस प्रोस्पेरिटी पीस, कि ऐसे बोल बोल के सो रात को अगर आपको वेल्थ चाहिए, एंड यू विल कॉन्स्टेंटली कीप हैविंग मोर मनी और आपका बैंक बैलेंस बढ़ता जाएगा, ठीक है. इट इज दैट सिंपल. हम तो उसके लिए शादी करने की जरूरत नहीं होती है. सो सिमिलरली अगर आपको हेल्थ चाहिए, हेल्थ के हमने लिटरली 3 चैप्टर्स पढ़े हैं इसमें, दैट हाउ यू कैन इंजॉय द बेस्ट ऑफ हेल्थ. आई ऑलवेज यूज द वर्ड इंजॉय विद हेल्थ, क्योंकि आपको फ्रीडम है बिल्कुल. मतलब हेल्थ किसी भी तरह से रुकावट में नहीं आएगी. इट विल नॉट बी अ हिंड्रेंस व्हेन यू वांट टू ईट समथिंग, या आपको कहीं जाना है, या आपको कुछ काम करना है, आपको माउंटेन क्लाइंब करना है, आपको किसी टेम्पल जाना है, सीढ़ियां चढ़ के किसी मंदिर जाना है, आपको शॉपिंग करने जाना है जिसमें पूरा दिन लग जाएगा, आपको कहीं ट्रैवल करना है, इन सब चीजों में हमको हेल्थ चाहिए, है ना. तो वो हेल्थ आपके आप अंदर से क्रिएट करो, उसके लिए शादी करने की जरूरत नहीं होती है. इसमें यही लिखा हुआ है कि अगर वो रीजन है आपके शादी करने के, देन यू योर शादी एनी हाउ इज नॉट फॉर द राइट रीजन. तो अब हम देखते हैं, फॉर ऑल द देयर सो मेनी ऑफ यू हु आर लुकिंग फॉर परफेक्ट पार्टनर्स, सो हाउ टू अट्रैक्ट द आइडियल हस्बैंड इफ देयर इज वन. हां जी, हाउ टू अट्रैक्ट द आइडियल हस्बैंड. यू आर नाउ अक्वेंटेड विद द वे योर सबकॉन्शियस माइंड वर्क्स. यू नो दैट व्हाटएवर यू इंप्रेस अपॉन इट विल बी एक्सपीरियंस्ड इन योर वर्ल्ड. बिगिन नाउ टू इंप्रेस योर सबकॉन्शियस माइंड with the qualities and characteristics you desire in a man. The following is an excellent technique. Sit down at night in your armchair, close your eyes, let go, relax the body, become very quiet, passive, and receptive. Talk to your subconscious mind and say to it, I am now attracting a man into my experience who is honest, sincere, loyal, faithful, peaceful, happy and prosperous. These qualities which I admire are sinking down into my subconscious mind now. As I dwell upon these characteristics, they become a part of me and are embodied subconsciously. I know there is an irresistible law of attraction and that I attract to me a man according to my subconscious belief. I attract that which I feel to be true in my subconscious mind. I know I can contribute to his peace and happiness. He loves my ideals and I love his ideals. He does not want to make me over, neither do I want to make him over. There is mutual love, freedom and respect. One practice. So ye pura affirmation hi hai. ये वाला जो पैराग्राफ है, ये आपको किसी कागज पे लिखना है और बार बार इसको रोज पढ़ना है, सुबह सुबह उठते से ही, एंड जस्ट बिफोर यू गो टू बेड इन द नाइट, ठीक है. सो इस तरह से बात, आई एम नाउ अट्रैक्टिंग अ मैन इनटू माय एक्सपीरियंस जो ऑनेस्ट है, सिंसियर है, लॉयल है, फेथफुल है, पीसफुल है, हैप्पी है, प्रॉस्परस है, एंड जिसका सेंस ऑफ ह्यूमर हो, ठीक है. ये बहुत जरूरी, ऐड कर देना इसमें, है ना. बोरिंग लोगों के साथ मुश्किल हो जाएगा फिर, क्योंकि अगर आपका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा है तो दैट पर्सन आल्सो शुड बी विटी एंड शुड हैव अ गुड ह्यूमर. ओके, सो दीज क्वालिटीज जो आप एडमायर करते हो, आपको ये बोलना है अपने आप को, दीज क्वालिटीज जो मैं एडमायर करती हूँ मेरे सबकॉन्शियस माइंड में सीप इन हो रही है, और जैसे जैसे मैं इन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में ज्यादा सोचती हूँ, वो मेरे सबकॉन्शियस में एम्बॉडी हो रहे हैं. मुझे पता है कि देर इज एन इररेजिस्टेबल लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो काम कर रही है, जो मेरे आइडियल मैन को मेरी जिंदगी में लेके आ रही है मेरे सबकॉन्शियस बिलीफ के कारण,
और आई नो दैट मैं उस पर्सन के पीस और हैप्पीनेस को कंट्रीब्यूट कर पाऊंगी, ठीक है, आपको ये भी बोलना है. तो ये है कि आप उससे एक्सट्रैक्ट नहीं कर रहे हो सब कुछ, ठीक है, आप क्या दे रहे हो उसको, व्हाट आर यू गिविंग इन रिटर्न, यू आर गिविंग दैट पर्सन पीस एंड हैप्पीनेस, है ना. सो इमेजिन अ वाइफ गिविंग हस्बैंड पीस एंड हैप्पीनेस, कितनी अच्छी चीज है ना. So I know I can contribute to his peace and happiness. He loves my ideals. मतलब मैं जैसी हूँ वो मुझे प्यार करता है और वो जैसा भी है मैं उससे प्यार करती हूँ. वो मुझे change करने की कोशिश नहीं करता, न मैं उसको बदलने की कोशिश करती हूँ. और हमारा mutual love है, freedom है और respect है, ठीक है. ये affirmation है जो हमको रोज रात को सोने के पहले पढ़नी है और सुबह उठते से ही पढ़नी है, ठीक है. तो इन्होंने आगे यही लिखा हुआ है कि ये इस प्रोसेस को इम्प्रेग्नेट करो अपने सबकॉन्शियस माइंड को, और फिर उसके बाद यू विल सी दैट इस तरह का पर्सन आपकी लाइफ में आ जाता है. और इसका एग्जांपल हमने पढ़ा भी था शुरू के फर्स्ट चैप्टर सेकंड चैप्टर में ही था, वो वुमेन जो ड्रग स्टोर पे, मतलब वो जो वुमेन थी शी वॉन्टेड 70 ईयर्स की थी, ठीक है. तो उनको लग रहा था कि वो अकेली हो गई हैं क्योंकि उनके हस्बैंड की काफी पहले डेथ हो गई थी और बच्चे सारे सेटल थे अपनी अपनी फैमिलीज में और दुनिया के अलग अलग पार्ट्स में रह रहे थे, तो वो लोनली फील कर रही थी. तो वो डॉक्टर जोसेफ मर्फी की पेशेंट क्लाइंट जो भी बोलो वो थी, तो उनको ये लगा कि यू नो अभी मतलब शी रियली वॉन्टेड टू ट्रेवल द वर्ल्ड एंड शी वॉज अप एंड अबाउट, लाइक बड़ी शौकीन किस्म की इंसान थी. तो उन्होंने ये मतलब अपने आप को बोलना शुरू किया दैट आई एम अट्रैक्टिंग अ लवली पार्टनर इन माय लाइफ, यू नो हु इज स्पिरिचुअल, हु इज यू नो अ वेरी नाइस ह्यूमन बीइंग, और वो बहुत अच्छा उसका सेंस ऑफ ह्यूमर है और बहुत जो भी उनका क्राइटेरिया था. तो वो बार बार रात को सोने के पहले अपने आप को ये बोल के सोती थी. और फिर वो फाइनली जब ड्रग स्टोर दवा लेने के लिए गई दवाई की दुकान पे, और वहां पे उनका ओनर उस दिन आया हुआ था, रोज नहीं आते थे वो ओनर वहां पे थे और दोनों में प्यार हो गया और 2 हफ्ते के बाद उनकी कमिटेड रिलेशनशिप शुरू हुई. और डॉक्टर जोसेफ मर्फी जब भी किताब लिख रहे थे तो वो लोग अपने हनीमून पे यूरोप गए हुए थे, यू नो. तो इस तरह से भी होता है. तो एज सच एज क्राइटेरिया मत रखना. अगर आपको लगता है दैट आप सिंगल हो और आप 60s or 70s में भी हो, it's just okay to attract a partner, okay, because someone out there bhi akela hai aur wo aapki wait kar raha hai and he is meant to be with you, okay. To isliye jo society ke chochle hote hain, don't give in to that. It's really irrelevant what people think, ki jo bhi jaisa bhi soche, pata nahi kisne hamare society ke rules banaye stringent India mein. So it is just all right ki agar aap single hain or you know like you really want a lovely partner, बट अपने आप को अलाउ करो, ओपन योर माइंड सेट टूवर्ड्स अट्रैक्टिंग. क्लोजेट में बंद करके रहेंगे तो पार्टनर नहीं आता है, या अभी भी टंगे रहेंगे पिछली रिलेशनशिप से तब भी पार्टनर नहीं आएगा, ठीक है. उसके लिए आपको फ्री लाइक अ बर्ड होना होता है एंड दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और बस यही, हम आगे पढ़ते हैं. प्रैक्टिस दिस प्रोसेस ऑफ इम्प्रेग्नेटिंग योर सबकॉन्शियस माइंड. Then you will have the joy of attracting to you a man possessing the qualities and characteristic you mentally dwelt upon. Your subconscious intelligence will open up a pathway whereby both of you will meet according to the irresistible and changeless flow of your own subconscious mind. Have a keen desire to give the best that is in you of love, devotion, and cooperation. Be receptive to the gift of love which you have given to your subconscious mind. Yeah, so it is just that agar hum lagatar ye bolte rahenge na apne aap ko ki ye qualities hain, to dheere dheere hamare subconscious mind mein seep in karega and hum dekhenge ki kis tarah law of attraction se and power of the subconscious mind ki wajah se exactly waisi situation hamari zindagi mein attract hogi, and you will see that there'll be love, devotion and cooperation in every way. So be receptive, allow that love to come into your life, you know, जो आपने subconscious mind को दिया. बार बार सोच के, बोल के, जो भी आपको करना है, you know, इसी के बारे में सोच के. So this is the process of attracting an ideal husband. कल हम पढ़ेंगे how to attract the ideal wife, okay. तो आप लोगों को ना इसमें थोड़ा सा ये लगेगा. So Dr. Joseph Murphy ना बहुत पुराने जमाने के इंसान है, मतलब
40s 50s में मतलब वो तब प्रैक्टिस करते थे ये सारी चीजें, और इसलिए इसमें आप वाइफ को बहुत डिफरेंट फॉर्म में, सो आप कभी कभी रिलेट नहीं कर पाओगे, बिकॉज इसमें उनके जमाने में वाइफ का मतलब होता था जो घर की सेवा करे और घर में ही रहे, ठीक है, तब ये नहीं था कि शी स्टेप्स आउट ऑफ द हाउस एंड शी इज अर्निंग मनी और वो सारी वो चीजें कर रही है जो आज की तारीख में यू नो लाइक मेन करते हैं. सो इसलिए कहीं कहीं पे आपको डिस्कनेक्ट होगा, बिकॉज उनके विचार सारे ऐसे हैं दैट यू नो पूरा आजकल ऐसा नहीं है, थिंग्स हैव चेंज्ड, देयर इज एन इक्वल पार्टनरशिप, देयर इज अ सेलिब्रल इक्वालिटी. I mean, I would not say physical equality. It is not about, you know, like being physically very, very strong and all that. Women may still not have that kind of a physical power, okay, which is okay because women are made genetically in a different way. Lekin cerebral equality bahut zyada ho gayi hai. I mean, like whether it is half of my, like somehow it just so happens that each time I fly, mere pilots sare women hi hote hain, you know, aur mujhe bahut acha lagta hai ye. मतलब पहले ऐसे होता था वुमेन पायलट होती तो लिटरली मैं भी ऐसे ही सोचती थी कि ओ गॉड आई जस्ट होप ही अपना प्लेन ठीक से चला पाए और ये सारी चीजें, एंड मी बीइंग अ वुमेन मायसेल्फ, ठीक है, अब बहुत प्राउड फील होता है दैट व्हेन यू सी द पायलट्स एंड टू वुमेन आर वॉकिंग यू नो विद देयर बैक स्ट्रेट एंड विद देयर ट्रॉली बैग, यू नो बहुत अच्छा लगता है देख के पायलट की कैप पहन के उनको. कोई भी हर जगह आप देखो आजकल विमेन इक्वालिटी बहुत ज्यादा है, तो इसलिए आप थोड़ा सा हम ये चैप्टर्स पढ़ेंगे, शायद ये इसके बाद में भी है दोबारा से, तो वो दूसरे मतलब उसमें तो वहाँ थोड़ा सा आपको ना लेट बैक लगेगा या जो भी, सो दैट डज हैपन इन दिस बुक बिकॉज ऑफ द माइंड सेट दैट डॉक्टर माफी हैड. आई मीन दैट टाइम तभी ऐसे ही होता था कि उसके पहले ही होता था कि फिर शादी इसलिए होती थी बच्चे पैदा करने के लिए, है ना, तो मतलब अलग अलग रीजंस रहे हैं शादी के, तो अभी शादी के मायने बहुत अलग होते हैं, ठीक है, बट ठीक है, जो चीज लर्निंग्स हम जैसे आज हमने सीखा ना कि जो लोग भी पार्टनर्स ढूंढ रहे हैं वो किस तरह से आइडियल पार्टनर ढूंढ सकते हैं, आप सारी इन क्वालिटीज, अगर आपको इन क्वालिटीज में ऐड भी करना है तो आप अपना करो ना, दैट्स व्हाट आई ऑलवेज से, यू वॉक इन योर लेन, यू डोंट हैव टू वॉक इन समवन एल्सेस लेन, कि मतलब किसी का देख के आप पैसा चाहो, नहीं, आप अपना देखो, आपको ये चाहिए ऑनेस्ट सिंसियर, आपसे बहुत कमिटेड हो, हु मेक्स यू फील वेरी लव्ड, तो आप सिर्फ ये बोल सकते हो दैट आई वांट अ पार्टनर कि हम लोग खूब साथ में एंजॉय करें, हमारी म्यूचुअल कंपैटिबिलिटी हो, हार्मनी है और हम बहुत एक दूसरे को स्पेशल फील कराएं, ये बहुत जरूरी होता है ना, ऐसे थोड़ी कि शादी करके और फिर ये नहीं एक्सपेक्ट करें ये करेगी तब मैं खुश होऊंगा, ये वो करेगी तब मैं खुश होऊंगा, ये ऐसे करेगी तब मैं खुश होऊंगा. देयर हैज टू बी अ लेवल ऑफ कंडक्ट इन अ मैरिज व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट, व्हिच हैज टू बी रिस्पेक्टफुल. जनरली आई सी सो मेनी वाइव्स वेरी डोमिनेटिंग देयर हस्बैंड्स ऑल द टाइम एंड वाइस वर्सा, ओके, दैट इज नॉट द वे ऑफ डूइंग इट. आई मीन लाइक अ हस्बैंड कैन नॉट टेल अ वाइफ दैट when I'm home, you have to be home. Or a wife has no right to tell the husband that when I'm home, you have to be home. That means, वहीं से गड़बड़ शुरू हो गई है. और आगे अगर मान लिया, ठीक है, चलो बोल दिया, हो गया, और उस बीवी ने मान भी लिया, ठीक है, लेकिन उसके बाद मतलब that person loses his or her personality, ठीक है, totally. So a wife or a husband cannot decide कि आपको क्या खाना है, क्या पहनना है. Okay, there are people in the house who are, you know, like you eat different. One eats totally a meat, one does not eat meat at all. One is a vegan or a vegetarian. So, socho, do bilkul alag alag log ek ghar mein rehte hain. Unko ek dusre ki khan paan ko respect karna zaruri hai. Theek hai? There are times when husband likes to stay, but wife loves to party. Okay, so allow that to happen. Agar hum restrict karenge, to us shaadi kabhi chalegi hi nahin. ठीक है, तो इस तरह से एक दूसरे को एक्सेप्ट करना, फ्रीडम देना बहुत जरूरी होता है, और ये सबको समझना जरूरी है, और कोई टॉन्ट कर करके नहीं, दिल से खुशी से. ये नहीं कि हाँ मैंने बोल तो दिया था कि चले जाओ, बट उसके बाद 10 दिन सुना रहे बैठ के, ठीक है, तो फिर कैसे शादी चलेगी ना. यू लॉस्ट रिस्पेक्ट फॉर दैट पर्सन अगर हर बार वो आपको ह्यूमिलिएट कर रहा है, बोल रहा है ये तो ऐसे करती है, इसकी तो ये आदत है, ये ऐसे कपड़े पहनती है, ये ऐसे जाती है, ये ऐसे बात करती है, हंस हंस के बात करती है सबसे, देन यू लॉस्ट इट, ओके, देन यू लॉस्ट दैट रिस्पेक्ट. सो इसीलिए कहते हैं कि रिस्पेक्ट इज ऑलवेज अर्न्ड,
कमाया जाता है. रिस्पेक्ट कैन नॉट बी यर्न्ड दैट आई एम दिस रिस्पेक्ट मी. नोबडी कैन से दैट राइट. आई मीन लाइक इट हैज टू बी म्यूचुअल. किसी को टॉन्ट कर करके करना, अरे ये तो जाती रहती है, ये ऐसे कपड़े पहन लेती है, ये तो अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी करती है, तो आप करो ना प्लान, करो प्लान, यू नो हस्बैंड आएगा या वाइफ आएगी ना, करो ना. व्हाई आर यू वेटिंग फॉर द अदर पर्सन टू प्लान अ पार्टी और वेकेशन, प्लान इट. हाँ, अगर फिर बीवी मना करती है या हस्बैंड मना करता है तो वो बात की बात है, ठीक है, टेक दैट इनिशिएटिव. Why wait for the initiative to come from the other person? वो plan करे आपके साथ पूरी फैमिली, तो करो. बाहर जाना है तो करो, बैठो make my trip पे, trip बनाओ, vacation देखो, कहाँ जाना है, क्या करना है, उसके flight tickets book करो, hotel book करो, करो. क्यों wife या husband मना करेगा? हाँ, तब मना कर दे तो चलो, तब तो मतलब वो situation out of hand हो जाती है, तब ऐसा होता है मना, but generally ऐसा हो जाता है ना. सो आई थिंक हम लोग एक दूसरे की एक्सपेक्टेशन से एक दूसरे का गला घोट रहे होते हैं. यू नो आई हैव सीन सो मेनी, दैट्स व्हाई दे से, मतलब मैं जिनसे भी बात करती हूँ, एवरीबडी सेज दैट मैरिज, एवरीबडी 90% और 95% ऑफ द मैरिजेस आर कॉम्प्रोमाइजिंग एंड दे कॉम्प्रोमाइजेस. दे आर लिविंग बिकॉज दे हैव टू लिव टुगेदर, बिकॉज बच्चे हैं, ये हैं, वो हैं, ऑल दैट. ठीक है, दैट्स व्हाई दे आर लिविंग टुगेदर, बिकॉज दैट्स नॉट अ चॉइस. So, ये तभी होता है ना जब आप दूसरे को बहुत ज्यादा बदलने की कोशिश कर रहे हो और उनको रिस्पेक्ट नहीं कर रहे. While there are husbands जो बहुत फ्रीडम देते हैं, जो दिल से प्लान करते हैं कि ओके यू गो आउट विद योर फ्रेंड्स एंड यू कैन डू दिस, व्हाई डोंट यू ट्राई दिस ऑल्सो, यू नो ऐसे वहां रह लो, वो बहुत अच्छी जगह है, वहां पे भी जा सकते हो. सो ऐसे भी हस्बैंड्स होते हैं, है ना. वैसे भी हस्बैंड होते हैं जो टॉन्ट ही करते रहते हैं कि ये है, उनके साथ जाती है, ऐसे पहनती है, ऐसे करती है, अपनी फ्रेंड्स के साथ जाती है, वो करती करती. तो आपने प्लान किया कभी? नहीं किया ना, तो फिर चुप रहो. सो इट इज लाइक दैट. ओके, सो गिविंग ईच अदर स्पेस एंड फ्रीडम एंड रिस्पेक्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन अ मैरिज. ओके, अदरवाइज वही होगा, सब यही बोलते हैं, ऑल द मैरिजेस कहते हैं कि किसी का भी हैप्पी मैरिज नहीं, इट्स जस्ट अ कॉम्प्रोमाइज, दे आर ऑल कॉम्प्रोमाइजिंग. कॉम्प्रोमाइजेस करते हैं तो गला घुट रहा होता है, स्टाइफल, दे आर स्टाइफलिंग देयर दिस थिंग, यू नो द मैरिजेस. इट शुड नेवर बी लाइक दैट. ऑलरेडी वुमन स्पेशली, वो बच्चों की वजह से बहुत एडजस्टमेंट्स कर रही होती है अपनी पर्सनैलिटी के साथ. उसके जो जो दिल में था, उसका गवर्नमेंट जॉब्स छोड़ देती हैं फीमेल्स क्योंकि उनके बच्चे होते, तो दे आर ऑलरेडी एडजस्टिंग अ लॉट. इट इज नॉट वेरी इजी टू रेज अ चिल्ड्रन एंड टू हैव अ चाइल्ड एंड कीप इट एंड कीप ऑन एंड देन ब्रिंग देम अप. ओके, फॉरगेट अबाउट कीपिंग देम इन द वूम, यू नो ब्रिंगिंग देम अप. एक एक दिन कैसा होता है, एक एक दिन खाना खिलाना, बड़ा करना, ये करना, वो करना, जॉब भी करना, प्लस फीमेल बॉडी इतनी स्ट्रांग मस्क्यूलर नहीं होती है आदमियों जैसी, है ना. They get tired by the end of the day. You know, females get tired physiologically, genetically. They are not made like that. Cerebrally, they are very sharp, much more, you know, powerful, dimag-wise. But physically, they do get tired. But, you know, still their inputs in the house or their contribution to the family is not appreciated. And people are constantly taunting her or telling things to her. Not a good thing. Okay, so all husbands and wives need to realize this, and everyone who will be watching it on YouTube, please give space, understanding, and full, you know, like blown creation of the personality of the woman in their house, and vice versa. Women, respect the husbands, give them free space. Don't keep asking, why are you late from office today? Why do you have to travel so much? Why do you have to do this so much? So it is mutual. Okay? Kaam hai, to jana padta hai bahar. Koi choice se nahi jata hai. Kabhi kabhi koi 10 flight ek mahine mein le raha hai. Obviously, wo usko 5 hi rakhna chahta tha. Lekin usko 10 karni pad rahi hai na. Kaam aisa hota hai. Isn't it? So this is how it works. So yeah, we have to ensure that everybody gets a platform where they can perform well. You know, sabko shaadi mein wo platform milna chahiye ki jahan wo apna full capacity, you know, full talent, full skill ke saath perform kar paaye. Aur it has to be a marriage where they grow more. You know, matlab shaadi ke baad they grow more. That has to be the kind of marriage. Aur दिल से कहीं जा रही है तो उसके उनके ट्रिप्स को ब्लेस करो. हस्बैंड कहीं जा रहा है उनके ट्रिप्स को ब्लेस करो, या वाइफ कहीं जा रही है उनके ट्रिप्स को सक्सेसफुल ट्रिप के लिए प्रे करो. यू नो दैट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट.
तो कल हम देखेंगे कैसे आइडियल वाइफ ढूंढनी होती है. ठीक है. एंड थैंक यू मीतू सो मच. थैंक यू एंड थैंक यू फॉर द लवली इवनिंग दैट आई गॉट टू स्पेंड विद यू यस्टरडे. इट वाज रियली गुड. एंड थैंक्स टू योर सन. आई मीन लाइक ही इज अमेजिंग. उसने भी हमको कल शादी का मतलब सिखाया. मीतू ऑब्जेक्ट कर रही थी लेकिन वो बोले जा रहे थे इनके बेटे वो कह रहे थे नो I want a kind of wife who's available to me, who's really nice. और जब भी मैं problem में हूँ वो मुझे support कर पाए और मुझे अपनी priority बनाए कि वो मेरी बात सुने, मेरी बात समझे और जब मैं परेशान हूँ तो मुझे support करे. मुझे ऐसी बीवी चाहिए. So मीतू, so you know, Rishabh did give us the definition of an ideal wife yesterday. So yeah, thank you so much. Anyone who wants to add, share, Poonam, Priya, anyone? Ma'am, बहुत सारी sharing है. अच्छा, तुम्हारी बहुत सारी sharing से सारे सात तो नहीं बच जाएंगे. नहीं इतनी सारी. चलो, short में. नहीं जाना मुझे. You have exactly 3 minutes from now. Ma'am, कल मुझे ना accessories बहुत सारी प्यारी प्यारी gift मिली है ये देखो. Okay. These are beautiful, yeah. आपने बोला है कि इसको लगा के आना है आज और आज मैं इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाली हूँ और SSG ग्रुप को रिप्रेजेंट करने वाली हूँ. Oh wow! Congratulations. कल मेरा इंटरव्यू लिया है कई न्यूज चैनल वालों ने और सब कुछ क्रेडिट जाता है मेरी दीप्ति मैम को और आप सबको क्रेडिट जाता है इन सबका और सारे मेरे जितने भी मेंटर्स हैं उन सबको क्रेडिट जाता है जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया है, सारे स्किल्स मुझे सिखाए हैं. तो मैंने उसमें इंटरव्यू में भी बोला है मैम सबके लिए. ग्रेट, दैट्स रियली ऑसम, कांग्रेचुलेशंस. वो चार न्यूज चैनल में आ रहा है आज, वो शायद आ जाएगा मेरे पास. उन्होंने बोला था कि मैं एडिटिंग करके भेजूंगा और मम्मी साथ में गए थे तो मम्मी ने भी मेरे फोन से बनाया था. वेरी गुड, कांग्रेचुलेशंस. और बताओ, भगवान आपको बहुत सफलता दे. मैं अलोन फील कर रही हूँ, आप मेरे साथ चलो. मुझे अच्छा लगेगा कि आप बोलो मेरी बजाय तो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा. मैं अभी कैलकटा में हूँ. अच्छा अच्छा, वो पैन इंडिया लेवल पर हमें बुलाने वाले हैं. अच्छा, वेरी गुड. और नेक्स्ट शेयरिंग, बस प्रिया, नेक्स्ट शेयरिंग बहुत सारी थी ना आपकी, फटाफट बताओ अगली वाली. मेरी? हाँ हाँ, आपने बोला था ना बहुत सारी शेयरिंग है. हाँ, और आज मतलब कि पैन इंडिया लेवल पर एक तो स्किल्स का मुझे शो करना है और दूसरा मतलब जो मैं ड्रीम्स में लिखा हुआ था ना वहाँ पे पब्लिशर भी मुझे मिल गया एक. और वो भी बोलते कि ना आपको कोई वीडियो एडिटिंग करानी हो, पब्लिशिंग कराना हो, कुछ भी कराना, बस मुझे बता देना. और वो भी ना इवन मैंने इस कॉन की जो भागवत गीता है उसके बारे में भी जैसे ही मैंने निकाली लोग इतना रिस्पेक्ट देने लगे इतना. और ब्रांड्स जो है ना वो बोलते मुझे कि मैम आप हमारे ब्रांड के साथ एसोसिएट हो जाओ आप हमारे. मैंने कहा मैं ना आई कैन प्रमोट योर ब्रांड्स बट आई कैन नॉट एसोसिएट विद यू ऑन दैट वे. बट आई विल लाइक मतलब कि काफी पहले से वो लोग जानते हैं मुझे कि भाई इसने काम किया हुआ है इन ब्रांड्स के साथ. तो सब लोग बहुत खुश थे मिलके. और कुछ आज मतलब कल ना मैं लेट पहुंची थी तो जब मैं लेट पहुंची थी तब भी मेरे को वहां पर निकलते निकलते 8 बज गए थे और वहां पे पीएम मोदी जी आए हुए थे उसी के दूसरे वाले चैम्बर में. तो मोदी जी जो थे ना वो मिनिस्टर्स की कोई मीटिंग चल रही है तो उसके लिए कैबिनेट्स वगैरह में कन्वेंशन हॉल में थे. तो मैंने कहा कि मोदी जी से मिल सकते हैं तो बोलते कि नहीं वहां पे जाना अलाउड नहीं है. लेकिन उन्होंने ना मुझे मतलब बहुत सारे लोगों ने ना उन्होंने प्रिया जब हम बात में मारेंगे मैं आपको फोन करूंगी. ठीक है, आप मुझे पूरी बात बताना. एंड कांग्रेचुलेशंस एंड थैंक यू सो मच. ठीक है, एंड गॉड ब्लेस यू विद ऑल द सफलता, इनॉर्मस सफलता अर्चना जी वाली. ठीक है, सरोज जी आपको बोलना है, हैंड रेज्ड है. हेलो, या हाय, या नमस्ते मैम, हैप्पी गुरु पूर्णिमा. अपना बहुत बहुत चेंज कर रहे हो मेरी लाइफ को. मैं जो आज लेसन पढ़ा है उससे रिलेटेड एक शेयरिंग करना चाहती हूँ. शायद सबको हंसी भी आएगी इस पे, शायद आप लोग हंसोगे. तो मैं हाँ, इन शॉर्ट मैं और मेरे हस्बैंड लाइव आ जाओ. लाइव हाँ, लाइव आ जाओ पहले. आ गई. मैं और मेरे हस्बैंड हम लोग प्रगति मैदान गए थे
तो वहां पर मेरे हस्बैंड ने बोला कि उधर बहुत ज्यादा रश होता है तो हम मेट्रो में जाएंगे। तो हम मेट्रो में गए थे और वहां हमने काफी शॉपिंग की। और जो सबसे अच्छी मेरे लिए था, मैं थोड़ी सी ऐसे ही हूँ कि खाने पीने की चीजें जो अच्छी वाली मिलती हैं ऑर्गेनिक, तो उनका मुझे बहुत शौक है। तो उन्होंने जो भी लिया, मैंने क्या किया, एक अफगान वो लगती है ना एग्जीबिशन, तो उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स थे वहां पे ना, तो मैंने एक एक केजी सब ले लिया, 7 केजी का थैला बन गया वो। और आती बारी हम लोग फिर उसमें मेट्रो में आए, क्योंकि आते टाइम वहां से काफी रश था, तो मैं लेडीज कंपार्टमेंट में चली गई और वो उधर चले गए। और वापसी पे आए हैं तो काफी सारे बैग्स थे हमारे पास और हम घर आ गए। और मैंने 1.5 घंटे के बाद, वो कहते तो चाय बना और वो ड्राई फ्रूट्स निकालना, वो लेके आ जरा। और मैं जाके देखती हूँ कि ड्राई फ्रूट तो है नहीं, और वो काफी बड़ा थैला था और मुझे ये भी काफी टाइम हो चुका था। और मुझे ही कहते हैं कि तुझ पे मुझे पूरा यकीन है, मुझे पता है तू मेरी आशाओं पे हमेशा खरी उतरती है, जैसी तेरे से उम्मीद की जाए, जिस जो चीज तुझे संभालने को दी जाए तू संभाल देती है, तूने संभाल दिया। मैंने उसी टाइम, जैसे मैंने आपको पहले भी बोला कि मैं प्रे करती हूँ, और मैंने प्रे किया। और फिर मैंने कहा ये इम्पॉसिबल ही है ना, मेट्रो में आया, इतना रश था और ये भी नहीं पता कौन सी मेट्रो थी, एग्जैक्ट किस जगह पे क्या है ना। और हम लोग वहां गए हैं, मैं ये इनको बिठा के और मैं गाड़ी लेके उठाई और मैं मेट्रो स्टेशन चली गई, और ये भी नहीं आइडिया कि मेरा थैला यहाँ छूटा है या फिर प्रगति मैदान में जहां से मेट्रो ली थी वहां छूटा है, बस एम ही चली गई। और वहां जाके देखती हूँ कि स्टेशन पे बहुत रश है, मतलब 2-3 पुलिस की गाड़ियां खड़ी हैं। और वो एक पुलिस वाला वो जैसे वो फोन कर रहा है बहुत ज्यादा, और काफी वो है। मैं अंदर गई हूँ, मैंने कहा मैं तो अपने जहाँ से टिकट काउंटर से टिकट लेते हैं ना, तो वहां पूछने के लिए कि हम अराउंड इस टाइम पे उतरे थे, कोई बैग, और देखा तो मेरा जो थैला था उसके आसपास पुलिस खड़ी है बहुत सारी, और उन्होंने बॉम्ब स्क्वाड को कॉल कर रखा था। और मैंने बोला ये मेरा थैला है, मतलब वो सारे मुझे स्टेयर कर रहे हैं। और एक पुलिस वाला वो हरियाणवी में बोलता, क्या करो हो मैम आप भी, मतलब वो लोग 1.5 घंटे से परेशान हो रहे थे कि इसके अंदर बॉम्ब है। यूनिवर्स ने आपका ड्राई फ्रूट्स का थैला बचा के रखा हुआ था कि थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच, आपको मिल गया कोई भी चीज। Thank you. Yeah, Poonam, you want to share? Yes, ma'am. I want to share that, you know, when we do these practices, like मैं अभी holiday पे गई थी 3 days के लिए, 3-4 days के लिए अपने friends के साथ, and मैंने बहुत time से ना मैं gratitude लिख रही थी, because मतलब आपने जैसे बताया कि you know पहले से intent कर लो, write letter to the universe. And ma'am, you won't believe me, मैंने जो जो affirmations use करती, जो जो words use करते, fun, celebration, you know, laughter, every moment was that, मतलब हमने इतनी मस्ती करी है, I can't even tell you. So, और मैंने ये भी देखा कि जहाँ जहाँ तुम थोड़ा सा तुम लीकेज करते हो ना, जहाँ जहाँ तुम थोड़ा सा अननेसेसरीली बोलते हो, कुछ भी किसी के बारे में बात करते, वहीं तुम्हारा मोमेंटम डाउन हो जाता है। बट यू नो मैं क्या करती थी, सपोज कोई बात होती थी तो तुरंत जाकर ना मैं ग्रेटिट्यूड लिख लेती थी। सो दिस मेड माई ट्रिप, आई कांट इवन टेल यू, सो इंजॉयबल, आई कांट इवन टेल यू, देयर वाज सो मच ऑफ बॉन्डिंग विद ईच अदर। So I just wanted to share that, you know, practices are so beautiful and any situation we do it, this was my holiday, but agar hum koi bhi situation mein karte hain, so life really becomes very magical. Yeah, actually, we have to set our intention to it. मैंने ना सिर्फ बोला था, बस मैं कभी रील्स नहीं बनाती है, मेरा ना वीडियोस एंड रील्स कम आती है, मतलब somehow आई एम नॉट वेरी कंफर्टेबल। हम लोगों ने इतनी रील्स बनाई, सच फन रील्स भी मेड, देखी मैंने, बहुत मजेदार रील्स थी मैम, एंड वी हैव सीन दैट, है ना मैम। It was really, मतलब हमने इतने मजे करे हैं, बहुत मजे करे हैं। टीना का एक्सपर्ट कमेंट आया आपके लिए। पूनम देखो डांस करते हुए देखा हमने। पता नहीं क्या कर रही थी, डांस था कि क्या था, बट कुछ तो कर रही थी। Okay, ji. Thank you. God bless with even better holidays in the month of August. मेरी भाभी ने आज ड्रेस दी है मुझे बना के, ये देखो। Okay. Rina's hand is raised. Wow. Yeah. Great.
आपकी ड्रेस बहुत अच्छी है और बहुत सुंदर है. भाभी ने मेरे लिए फर्स्ट टाइम बनाई है. फील लाइक अ क्वीन वेयरिंग इट. पूरा वसूल करो उसको. खूब रील बनाना, खूब फोटो खींचना. आज तो वैसे मैं साड़ी डाल के जाने वाली हूँ. आज इस ग्रुप के लिए मैंने डाली है. ओके, थैंक यू सो मच फॉर ड्रेसिंग अप फॉर अस एंड ऑलवेज वेयरिंग अ मेकअप फॉर अस. आई मीन दिस इज सो स्वीट एक्चुअली. वी शुड लर्न दैट हम सब ऐसे आ जाते. थैंक यू. थैंक यू यार रीना. यू म्यूट रीना. म्यूटेड. यू आर ऑन म्यूट. या मैम, मैं रितु खन्ना को अप्रिशिएट करना चाह रही थी. मैंने उनकी पोयम सुनी अभी ग्रुप में. वो बहुत ही मैजिकल पोयम है. उनका चॉइस ऑफ वर्ड्स और रिदिम सब कुछ बहुत ही बहुत अच्छा है. वो कहाँ से वो लिखती है? रियली इट्स अ गॉड्स गिफ्ट. या एक्चुअली इट्स अ गॉड्स गिफ्ट. रितु, आई डोंट नो वेदर शी इज देयर ऑन द कॉल बिकॉज मैंने भी वो पोयम आई थिंक रात में उन्होंने बहुत लेट भेजी थी 12 बजे के बाद. रितु, थैंक यू सो मच. देखो रीना ने बोला और मैंने आपको उसी वक्त बता दिया था. एंड इट वॉज अ ब्यूटिफुल पोयम. मतलब बहुत ही ज्यादा इतनी लंबी. पता नहीं आपके पास कैसे ऐसे विचार आते हैं, कैसे ये सोच ऐसे बनती है, कैसे आप उसको वर्ड्स को पिरोते हो उसमें एंड देन यू आर्टिकुलेट दैट पोयम इन सच अ ब्यूटिफुल वे. So it is really amazing and thank you for taking out time for me and then writing it. You know, it really, aajkal sabse bada daan hota hai time. Jo koi kisi ko nahi de paata. Sabse badi gift hoti hai. Bahut asaan hota hai ki paise bhijwa de hum kisi ko. Ek second mein transactions ho jate hai. Blessing bhijwa de. Lekin kisi ko time dena bahut badi cheez hoti hai. I think sabse bada daan agar hum koi kar sakte hai. And then you've given so much time because it's not easy to write a poem like this. So thank you so much. And of course, everyone who's written such long blessings and messages for me, I really want to thank you, Priya, Poonam, Sapna, Ritika, you know, Khushbu, your long message, every line, like since you're also my student. So, you know, like aapne wo bhi incorporate kiya. Nutan, I read, you know, like everything, Priya Taneja, Priya Nehra, like thank you to everybody. I'm forgetting the names. Reena, I think I got the first message was from you early in the morning, even before the session. So it was like amazing. And to everyone who sent the message, Lata, I have read them all, you know, intently. And aaj subah utke maine 4:30 baje jab main uthi thi to maine sare padhe. ग्रुप पे इंडिविजुअल वाले भी. एंड आई एम सो टच्ड बाय द जेस्चर दैट यू कुड गिव टाइम एंड राइट मी दोज यू नो मैसेजेस विद सो मच. आई कैन सी द हार्ट बिहाइंड इट. यू नो इट्स नॉट सो मच अबाउट द वर्ड्स एज मच एज इज अबाउट द फीलिंग्स दैट यू ऑल हैव पुट. सो थैंक यू सो मच. आई शैल कंटिन्यू टू यू नो डू माई वर्क एंड अपस्केल माई वर्क इवन मोर इन विच एवर वे दैट आई कैन सर्व पीपल. Still thinking about how I should upscale myself into transforming the world. So I think I've kind of left it to the universe. I've just put in my intention. So thank you so much again. And I have literally no words to thank you. Like I just writing thank you and God bless you and all that, you know, was like all I could write. But I felt much more than what I could just write there. So yeah, thank you so much. And we log out for today. It's a work day. So have a beautiful, wonderful day. And see you all tomorrow. Bye-bye. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you so much.